कोदे की रोटी आँख नौने की गूनी, दही की कटोरी आँख घी भारी बड़ी खी, घी भारी बड़ी खी। मुना गाड़ली चुन तुम छुट्टी आया 4 दिन मेरी मैया के 9 दिन बहार के, मेरी मैया खरो भयो सागारू पहुँच गया भाई। नमस्कार साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके नए YouTube चैनल रविवार पर दोस्तों। और आज का ब्लॉग बहुत ही खास है क्योंकि आज मैं आया हूँ सुलदरी गांव में। सुलदरी गांव दोस्तों विकासखंड थराली के अंदर आता है और किमनी जो ग्राम पंचायत है वहाँ पे बना हुआ है सुलदरी गांव। तो आज चलते हैं इस गांव में और जानते हैं यहाँ की कुछ जन समस्याएँ और इस गाँव की कुछ सुंदर बातें इस ब्लॉग पर आपको देखने को मिलेगा। तो लास्ट तक बने रहिएगा और मेरो नाम चाहिँ मोहन राम। हम मतलब ग्राम किमनी सोलदरी में आता है। ग्राम किमनी सोलदरी में जी जी है ना जी। और क्या नाम हो तो यो हम माने स्पेशल आपको माने कि हम सब लोग यहाँ पे ऐसे कि अनुसूचित जाति के रहते हैं जी। हरी भरी सारी आँख छोटा सा गाँव, ग्राम सभा किमनी मेरो सोलदरी गाँव, सोलदरी गाँव। गाय भैंसी रन आँख बणु बिठी घास, रोते लो मुलुक मेरो यू प्यारो पहाड़ा, यू प्यारो पहाड़ा। कोदे की रोटी आँख नौने की गूनी, दही की कटोरी आँख घी भारी बड़ी खी, घी भारी बड़ी खी। कापुलो गो साग आँख भटू को गांजोड़ा, भंग जीरे की चटनी हरी मिर्ची ठुंगारो, हरी मिर्ची ठुंगारो। घुगुती घुरेनी आँख पथीली चुचेनी, घुगुती घुरेनी आँख पथीली चुचेनी। रोतीलो मुलुक मेरो यू प्यारो पहाड़ा, यू प्यारो पहाड़ा। डांडी काठी ठंडी हवा ठंडो होंदु पानी, मेरी दीदी भूली तुम परदेसों नि जानी, परदेसों नि जानी। देवतों की भूमि आँख शिव का कैलासा, देवतों की भूमि आँख शिव का कैलासा। रोते लो मुलुक मेरो यू प्यारो पहाड़ा, यू प्यारो पहाड़ा। हरी भरी सारी आँख छोटा सा गाँव, ग्राम सभा किमनी मेरो सोलदरी गाँव, सोलदरी गाँव। धन्यवाद। बहुत बढ़िया शानदार। खुद बना रखा है, अपने मन से बना रखा है। सबसे बड़ी खासियत आप जो आवाज चलो बहुत बढ़िया के 9 दिन बहार के, मेरी मैया के 9 दिन बहार के। फूल वाले तेरा क्या जाएगा, फूल वाले तेरा क्या जाएगा। मेरी माता का
बन जाएगा। मेरी माँ का प्रसाद बन जाएगा। मैं तो लाई हूँ दाने अनार के। मैं तो लाई हूँ दाने अनार के। मेरी मैया के 9 दिन बहार के। मेरी मैया के 9 दिन बहार के। जय नमणू बाबा की जय। खूब बार थान बाबा तुम्हारी जय जयकार। खूब बार थान बाबा तुम्हारी जय जयकार। घेणु का पीछन बाबा गाँव गाँव में जतान। घेणु का पीछन बाबा गाँव गाँव में जतान। खूब बार बैठी बाबा चपणो बार थान। खूब बार बटी बाबा चपड़ू बार थान। चपणो बार में ते बाबा तुम्हारी जय जयकार। चपड़ू बार में बाबा तुम्हारी जय जयकार। जय हो नमणो बाबा तुम्हारी जय जयकार। जय जय नमो बाबा तुम्हारी जय जय जयकार। चपणो बार बैठी बाबा सोलदरी स्थान। चपड़ू बार बटी बाबा सोलदरी स्थान। सोलदरी बार बाबा तुम्हारी जय जयकार। सोलदरी बार बाबा तुम्हारी जय जयकार। सोलदरी बार बाबा तुम्हारी जय जयकार। हम सब लोग यहाँ पे जैसे कि अनुसूचित जाति के रहते हैं जी समझल बात। ये पूरा माहौल हमारा यहाँ कि पूरा आता या पैरनी थी। जी तो ये हुए समय कम से कम यहाँ 25वां वर्ष 30-35वां वर्ष 25-30वां वर्ष हुई हम। अच्छा तो मतलब जी हम शुक्रियादार उन लोगों ने हंस फाउंडेशन वालों ने जन हम यहाँ पैण दियो। अच्छा हंस फाउंडेशन हंस फाउंडेशन वालों ने यहाँ अच्छा, पानी दिया हमको। अच्छा उन्हीं की मेहरबानी से हम आज अच्छे मतलब पानी यहाँ पी रहे हैं। समझल बात हो। जी जी और उसके बाद ऐसा है कि क्योंकि बेच बुआरी में ब्याह बेकर यार रोड नहीं चाहना चाहिए कोई ना। अच्छा। इसलिए यहाँ तो पैनी नहीं चाहिए। अच्छा आप कति दूर दें टाइम पे पहनते हैं? वो टाइम पे हम या तो गुगवा ही ना यहाँ गोयल गजल अच्छा ये अभी करीब आधा किलोमीटर 1 किलोमीटर मान के चलो। अच्छा और 1 किलोमीटर यहाँ से मतलब आधा किलो या 1.5 किलोमीटर में किमी नहीं जाते थे। अच्छा लाइन लागी रही जी। तो यहाँ आणो मन जी कि आता तो पत्रकार भी हुई उन्हें आज भी पत्रकार पर यहाँ आणो भी कोई राजी नहीं। यहाँ आणो भी कोई राजी भी नहीं। किले की जी की मतलब जी की कोई किले की विकास तुम देखने वाले यार कोई चीज़ होती आप विकास है ही नहीं। नेता लोग उभर ना जब हमारे वोटिंग और टाइम हो। अच्छा तो आप लोग वो टाइम पे मांग नहीं रखना पूर्ण वो तुम लेकर जी का नाम हम हो अच्छा हम तो तुम आया जान करो को जो बड़े कोड भी ढोल दिल का समझे बात आता मैंने कि ये मैं कि आप विकास हो तो कोई नो नहीं कि लेकिन जो हमारे जन हुई चाहे कि माने बात जैसे जैसे इनका गांव गुगवा है वैसे हमारे गांव किमनी में है। तो जो भी कर्मचारी लोग आते हैं जो भी आते हैं वहीं तक सीमित है। अच्छा अच्छा यहाँ पर कोई हमें जब सब चीज़ हो जाता तब हमको पता लगता है यहाँ पर ये हो रहा है। अच्छा आप गाँव की जो सबसे बड़ी समस्या जो क्या हमारा गाँव समस्या सबसे बड़ी जगह तो हम रोड में जाना रास्ता नहीं अच्छा। बड़ी मुश्किल से जो खड़िंजा मार गया जो सीसी मार्ग वो भी नहीं बने। आप देख लो हम झूठ बोले तब ना वो पूछना मैं आपसे ना कई जमाने में बनी थी वो समय में सुशील रावत था। सुशील रावत ब्लॉक प्रमुख था। अच्छा गुगुआ का बलवंटोटर था। अच्छा ये बिजली भी हमें मतलब से कि यहाँ से मतलब से गुगुआ से हम लोगों ने बड़ी प्रोसेस करके तब काखड़ा गुगुआ से मतलब यहाँ से बिजली मंगाई। अच्छा तो आप वाले ये बटा वजह से कुछ मांग नहीं रखे? कहीं मांगे आगे विधायक जी के आ रहे हैं तो वो हमें जब काम लगना जब लुटियाल करना चाहे हम तो कोई को पता नहीं। अच्छा अच्छा सब लास्ट में मोनी देवी ने दिया था यहाँ पर 1-1.5 लाख रुपए का। अच्छा तेसर दिन मतलब जाना भी जो बाट में वो तेसर दिन ढोवी गेलो मुना गाड्याली चिउन तुम छुटी आया 4 दिन हिउन मी जनु प्यारी समुद्र पार वाकबे ल्योला सुना गड़ी हार नीचे नी स्वामी तू मेरी हार मेकुड़ी चैनी जिंदगी प्यार लियो मेरी प्यारी मेरा पेंडा धोके जाना जरूरी क्या कनूर के हे सुगा साला कट प्यारी घास भोला गा साला
मेरा साथ हे सुगा चला काटा प्यारी घास बोला ग चला रली मेरा साथ बस तात की हुई भाई होला क्या होला मादा सिंगा कक होला क्या होला मादा सिंगा कक होला क्या होला मादा सिंगा कक होला क्या होला सिंगा तू घर नी आयो मादा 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 सिंगा गाती रगी शेर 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 मादा गामा थगी शेर मादा सिंगा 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 को भागी भुइँचल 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 मादा सिंगा नखम्बा बेरी मादा सिंगा नखम्बा बेरी मादा सिंगा नखम्बा बेरी मादा सिंगा नखम्बा बेरी मादा सिंगा को भागी भुइँचल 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 मादा सिंगा दाला दरी रेगी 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 मादा सिंगा चला छोड्या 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 रेगी मादा सिंगा बरानी बगवाल मादा सिंगा बरानी बगवाल मादा सिंगा बरानी बगवाल मादा सिंगा बरानी बगवाल मादा सिंगा सोलाना सारादा मादा सिंगा सोलाना सारादा मादा सिंगा सोलाना सारादा मादा सिंगा सोलाना सारादा मादा सिंगा तेरी रानी बोरानी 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 मादा को भागी भुइँचल मादा सिंगा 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 मी अब बॉडी दीदी भूली ते अब कह कि अब बॉडी ते नमस्कार कौन चाहते नहीं और मैं ये संदेश जोड़ चाहिए के द्वारा कि स्कूलों पे ध्यान धरा सरकारें हम स्कूल दिए और टीचर दिए हम पारित भी हम गाँव और क्षेत्र फर्ज बनो हम स्कूल में कहीं गणित और टीचर नहीं कहीं हिंदी नहीं कहीं संस्कृत और टीचर नहीं तो हमें गाँव दीदी भूली तो मैं ये संदेश जोड़ चाहूँ कि हम गाँव में अगर हम दीदी भूलिए सोचल मातृशक्ति हमें जब हमें मातृशक्ति कदम आगे बढ़ाई
तब तक हम विजय प्राप्त करी। तो ये मैं किले नहीं हम स्कूलों में अपू विजय प्राप्त कौन चाहना था ये न करा तुम कि हम गाँव गौर हम क्षेत्र जो भी लोग जो अपू स्कूलों पे जाके हमें प्राइमरी स्कूल हो चाहे जूनियर स्कूल हो हाई स्कूल हो इंटर हो हमें आसपास है स्कूल में हम ये कह सकन। हमारे गांव में बेरोजगारी थी बड़ी क्योंकि हम बहुत ज़्यादा बेरोजगार पढ़े लिखे बच्चा लड़की चाहो लड़का चाहो हमारा और हम सोच के अपू स्कूल में जे चीज़ और टीचर नहीं चाहो वे चीज़ें हम अपू गांव महिलाएं सोच के यह 100 रुपया फीस दे के यह बेरोजगार लड़के ज़िंदगी संवाना और हमारे बच्चों पे शिक्षा मिलनी जरूरी पे अमल कराया और पूछूँ पे कम ध्यान धरते हुए और शिक्षा पे हम ध्यान धरो तो जरूर हम गाँव को विकास होलो हम क्षेत्रों को विकास होलो हम जिलों विकास होलो। मैं अपू दीदी अपू भूली अपू कह की बॉडी बढ़ाते यही संदेश में ये जरिए दूर चाहूँ मैं कि जरूर स्कूलों पे तुम बहुत ध्यान धरा स्कूलों पे ध्यान धरा। मैं हाथ जोड़ के विनती करूँ तो आपको दीदी भूली कह की बूढ़ी चाची चाचों पे सब धन्यवाद। हाँ ये आप ये तो हमारा पूर्वजों का वो है। अच्छा इसीलिए तो हम कि हम हम जाति का तो हम द्वार हमारे पूर्वजों की धरोहर है। बिल्कुल सही बात है धरोहर तो है ही ये कि बदौलत आप लोग इतने आगे बढ़ा हमारा बचा के बढ़ा हमारे पूर्वजों सबसे पूर्वजों बिल्कुल बहुत बढ़िया चीज है। और काम कौन में कोई शर्म नहीं चोरी कौन में शर्म काम कौन में के चीज शर्म नहीं। बहुत बहुत धन्यवाद आप दोस्तों। अभी आ चुकी है हमारे पास ककड़ी यहाँ पे श्रीमती पार्वती देवी जी की तरफ से 100 प्रेम भेंट ये है दोस्तों ककड़ी पहाड़ों में इस तरीके से ही ककड़ी होती है। चलो तब धन्यवाद आपको। तो दोस्तों आज हम आए थे सोलदरी गांव में और सोलदरी गांव में हमने बहुत सारी जो जन समस्याएं हैं उनको भी हमने इस ब्लॉग में फिल्माया है। साथ ही साथ यहाँ के जो महिला है श्रीमती पार्वती देवी जी हैं जिनकी बहुत सुरीली आवाज़ आप लोगों ने सुनी है उनको ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा और वीडियो को आगे पहुंचाने में ज़रूर हेल्प कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब अपना ख्याल रखिएगा, हंसते रहिएगा और मुस्कुराते रहिएगा। बाय।